अगर आप लोग फ्री फायर खेलते हो तो आपने M1014 शॉटगन का नाम तो जरूर से सुना होगा या फिर आप लोग चलाते भी होंगे। तो फिर क्या आज मैं उसी M1014 शॉटगन को इस पेपर से बनाना सिखाऊंगा। ओके, तो मैं आप लोग को बता दूं, मैं जितने भी पेपर का यूज कर रहा हूँ सभी का साइज A4 है। ठीक है, ये व्हाइट वाला बड़ा वाला A4 साइज है और जो ग्रीन वाले थे वो छोटे A4 साइज के थे। ठीक है, अभी यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, ये जो मैंने व्हाइट कलर का बनाया ये मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैंने पर्पल कलर का बनाया, इसका मैं यूज करूंगा। अभी जस्ट आप लोग को इसके नीचे वाले हिस्से को बस ऊपर की ओर उठा के फोल्ड कर देना है। ठीक है, अब अपने जो ग्रीन कलर के पार्ट्स बनाए थे उनको इसके साथ अटैच कर देंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बिल्कुल इस तरीके से। अब जो सेम साइज के पेपर रोल बनाएंगे इसके आगे वाले हिस्से में लगा देंगे। ओके, तो अब अगर आप लोग ये सच में M1014 लग रहा है तो जरूर से लाइक करना।